दोस्तों हमारे पास एक होंडा शाइन बाइक एसपी 125 सीसी का बाइक है, न्यू मॉडल। जो कि उसमें ग्राहक को कहना था कि इसका चैन जो है कड़कड़ की आवाज़ करता है, चलती रही तो भी कड़कड़ की आवाज़ करती है। इसलिए हमने खोला तो इसका जो चैन स्पॉकेट था बिल्कुल सही था। हमने वायरिंग को ग्रीसिंग किया, उसके बाद भी ये बिल्कुल सही है। इसका जो चैन रहता है उसमें कोई सा भी लॉक नहीं दिया हुआ रहता है। इस सिचुएशन में हम क्या करेंगे, जो ये बड़े वाला दांता है आप देख सकते हैं, उसको हम क्या किया, जो पलटी कर दिए हैं। आप देख सकते हैं वीडियो में, हमने सीधा लगा हुआ था, इसको उल्टा पलट कर लगा कर टाइट कर दिए हैं। बोल्ट चारों टाइट कर लिए हैं। उसके बाद हमने ये कई बाइक पे आजमाया है, बिल्कुल आवाज़ इसका चला गया और अच्छे हो गया, कहीं से भी कड़कड़ की आवाज़ नहीं आया। आप देख सकते हैं वीडियो में हमने पलटी किया हुआ है। और ये प्रॉब्लम जब भी एसपी 125 सीसी में बाइक में आए तो इस प्रकार से आप इस गरारी को, बड़े वाला ट्रीट को आप पलटी करके लगा दें और कभी भी ये आवाज़ नहीं आएगा, क्योंकि इसमें चैन लॉक नहीं दिया होता है, तो आप चैन को पलटी भी नहीं कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छे लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा।